गुरुवार को सुबह 9 बजे से तेज बारिश ने गांव की पूरी गलियां तालाब नुमा हो गई हैं। नालियों की सही निकासी की व्यवस्था नहीं होने से गांव में पूरा पानी चारों तरफ फैल गया। वहीं गांव का डाकघर पूरा पानी से भर गया। पोस्ट ऑफिस में पानी घुसने से सरकारी कागजात पूरे पानी में बहने लगे। कर्मचारी कागजों को व्यवस्थित रख रहे हैं। तेज बारिश से गाँव की हालत बिगड़े हुए हैं। सभी एलोना ग्राम वासी भारी परेशानी झेल रहे हैं। लोकल से लेकर ग्लोबल तक की खबरों के लिए देखते रहिए सच्ची रिपोर्ट।